हेलो बच्चों, कैसे हो आप। तो आज की मेरी वीडियो जैशी किड्स में आपका स्वागत है। तो आज हम सीखेंगे 20 बर्ड्स एंड देयर बेबीज, यानी 20 पक्षी और उनके बच्चों के नाम। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए बच्चों, अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। बताओ बच्चों, ये क्या है। ये है हैन। और हैन के बच्चों को क्या कहते हैं। हैन के बच्चे को कहते हैं चिक। हैन के बच्चों को चिक कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों डक। डक के बच्चे को क्या कहते हैं। डकलिंग। डक के बच्चे को डकलिंग कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों स्वान। स्वान के बच्चे को क्या कहते हैं। स्वान के बच्चे को सिग्नेट कहते हैं। क्या, सिग्नेट। स्वान के बच्चे को सिग्नेट कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों गूस। और गूस के बेबी को क्या कहते हैं। गूस के बेबी को गूसलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, गॉसलिंग। नेक्स्ट, ये है बच्चों डव। डव के बच्चे को क्या कहते हैं, स्क्वैप। क्या कहते हैं बच्चों, स्क्वैप। डव के बेबी को स्क्वैप कहते हैं। ये है बच्चों पिजन। पिजन के बेबी को स्क्वैप कहते हैं। हाँ, पिजन के बेबी को भी स्क्वैप ही कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों आउल। आउल के बेबी को क्या कहते हैं। आउल के बेबी को आउलेट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, आउलेट। नेक्स्ट, ये है बच्चों ईगल। ईगल के बेबी को क्या कहते हैं। ईगल के बेबी को इगलेट कहते हैं। क्या कहते हैं, ईगलेट। नेक्स्ट बर्ड है हमारा, ये है बच्चों पीकॉक। पीकॉक के बेबी को कहते हैं पीचिक। क्या कहते हैं बच्चों, पीचिक। पीकॉक के बेबी को पीचिक कहते हैं। ये है बच्चों क्रो। क्रो के बेबी को चिक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। क्रो के बेबी को चिक कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों पैरेट। पैरेट के बेबी को हम चिक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। पैरेट के बेबी को भी चिक ही कहा जाता है। नेक्स्ट, ये है बच्चों स्पैरो। क्या है, स्पैरो। स्पैरो के बेबी को चिक कहते हैं। क्या कहते हैं, चिक। स्पैरो के बेबी को भी चिक ही कहा जाता है। ये है बच्चों पेंगुइन। पेंगुइन के बेबी को भी चिक ही कहा जाता है। पेंगुइन के बेबी को क्या कहा जाता है, चिक। पेंगुइन के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों टर्की। क्या है, टर्की। टर्की के बेबी को हम पोल्ट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, पोल्ट। टर्की के बेबी को पोल्ट कहते हैं। ये है बच्चों कनारी। कनारी के बेबी को भी हम चिक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। कनारी के बेबी को भी हम चिक कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों रॉबिन। क्या है बच्चों, रॉबिन। रॉबिन के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। क्या कहते हैं, चिक। नेक्स्ट बर्ड है हमारा किंगफिशर। क्या है बच्चों, किंगफिशर। किंगफिशर के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। किंगफिशर के बेबी को चिक कहा जाता है। ये है बच्चों वुडपैकर। वुडपैकर के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। वुडपैकर के बेबी को हम चिक कहते हैं। नेक्स्ट, ये है बच्चों कुकू। क्या है बच्चों, कुकू। कुकू के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, चिक। कुकू के बेबी को भी हम चिक कहते हैं। ये है बच्चों नाइटिंगेल। नाइटिंगेल के बेबी को क्या कहा जाता है। नाइटिंगेल के बेबी को भी हम चिक ही कहते हैं। क्या कहते हैं, चिक। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।